जय हिंद दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूँ ऋषि और आपका अपने यूट्यूब चैनल। दोस्तों आप लोग कैसा है? सब ठीक ठाक हो से? मैं भी ठीक ठाक हूँ। दोस्तों आज बातचीत कर रहा हूँ दोस्तों, क्या है, आप 12 बीए या आपका डिग्री है, कोई एमए डिग्री, आपको जितना डिग्री है आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है दोस्तों। क्योंकि दोस्तों ट्रेनिंग के दौरान आप लोगों को क्वालिफिकेशन पूछा जाएगा। जब आप ट्रेनिंग के लिए जाएगा उधर आपके लिए डॉक्यूमेंट्स पूरा जमा हो जाएगा और आपको पूछा जाएगा आप 10+2 कितना आदमी है, ग्रेजुएशन कितना आदमी है, उसके बाद एमए कितना आदमी है और कौन सा डिग्री है कितना आदमी, सब कुछ पूछा जाएगा। और कंपनी का मंत्र आप लोगों को अच्छा जगह पे लगा देगा जिसको क्वालिफिकेशन अच्छा है दोस्तों। इसलिए दोस्तों वीडियो को पूरा जुड़ी रहे, आप लोगों को पूरा पता चल जाएगा और आपके लिए बहुत ही मज़ा आने वाला है दोस्तों। क्योंकि दोस्तों आपको इस पोस्ट में मिल जाएगा तब आपका बोलने वाला है दोस्तों, ट्रेनिंग आराम से निकल जाएगा आपका दोस्तों, आराम से। क्योंकि दोस्तों ये बार बार मौका नहीं मिलेगा दोस्तों, आप इसलिए वीडियो को पूरा देख लीजिए। तब आपको उस टाइम पूरा अलर्ट रहना है और आपको बोल रहना है सर मैं भी हूँ। इसलिए दोस्तों आप वीडियो को देख लीजिए। दोस्तों क्या है, शुरू से आपको मैं बोला, जब आपको नया मतलब स्टार्ट हो जाएगा, कंपनी आपको मिल जाएगा। मिलने के बाद आपको दोस्तों क्या है, पूछा जाएगा 10+2 कितना आदमी है, हाथ खड़ा करो। ग्रेजुएशन कितना आदमी, हाथ खड़ा करो। उसका बाद उसका अंदर से उसमें ना आपको स्टोरमैन में लगाएगा। जो स्टोर का सामान होगा, गलती बेलचा फावड़ा, मतलब कोई भी सामान है स्टोर का, उसमें तो आपको डिटेल करेगा एक आदमी। उसके बाद दोस्तों आपको डिटेल करेगा कंपनी राइटर के लिए 2 या 3 आदमी। उसके बाद सीएचएम के लिए, राइटर के लिए भी एक आदमी रहेगा और एक क्या है, मतलब एक आपको लीडर भी बना देगा पूरा कंपनी का। उसके बाद दोस्तों आपको मंदिर पुजारी के लिए भी आपको मिलेगा, जो ब्राह्मण आदमी उसके लिए भी मिलेगा दोस्तों। उसका भी बता देता हूँ कैसे आपको क्या करना है दोस्तों। देखिए वीडियो को देखते रहिए दोस्तों। क्या है, आपको जब पूछेगा 10 कौन मतलब 10+2, कोई बोलेगा बीए है सर। उसके बाद आपको पूछा जाएगा आप बीए में क्या है, मतलब कैसा है आपका क्वालिफिकेशन, आपका सर्टिफिकेट देखा जाएगा और पूछेगा आपको बीए में किस में आप मतलब क्या है मेजर लिया था आप। उसके बाद आपको पूछ सकते हैं आप साइंस में है या आर्ट्स में है दोस्तों। क्या है, आपको जैसे आपको राइटर है, राइटर के लिए दोस्तों ना आपको जो बीए बीएससी वो आदमी को दोस्तों तुरंत मिल जाएगा राइटर के लिए दोस्तों। इसलिए दोस्तों आप, और एक बात बता दूँ, सीएचएम जो सर रहेगा उसका सर कभी भी झगड़ा नहीं करना है। क्योंकि दोस्तों वही बांटने वाला है हर जगह में। आपको ऑफिस राइटर में मिल गया दोस्तों, ग्रेजुएशन है या ऊपर आपका एमए कर के रखा है, आपको पक्का मिल जाएगा दोस्तों राइटर के लिए। और आपको मिल गया तो आपका तो पूरा आपका ट्रेनिंग पूरा ऐसे निकल जाएगा। क्योंकि दोस्तों राइटर तो ऑफिस में रहेगा, सिर्फ वो पीटी का टाइम वो आएगा और बाद बाकी ऑफिस में रहेगा दोस्तों। दिन भर वो ऑफिस में रहेगा, ऑफिस का काम करते रहेगा। और जब उसका टेस्ट होता है तब जाता है वो, ऐसे डेली नहीं जाता है, फोटिंग में भी जाएगा नहीं, वो ऑफिस में रहेगा दोस्तों। इसका राइटर का काम है दोस्तों। 2 या 3 आदमी कंपनी में रहेगा राइटर के लिए। उसके बाद दोस्तों आता है स्टोरमैन। कंपनी स्टोरमैन किसको बनाएगा दोस्तों उसमें क्वालिफिकेशन का कोई ज़रूरत नहीं है दोस्तों। तब भी आपको अच्छा लगेगा, मतलब सीएचएम को अच्छा लगेगा, बोला ये लड़का अच्छा है, इसको बना सकता है। तो आपको दोस्तों क्या है, आप स्टोरमैन के लिए, आप कोई आदमी जीसी में स्टोरमैन उसको लगाया था कुछ दिन के लिए, उसको भी मिल सकता है। आपको बोलेगा कौन स्टोरमैन के लिए राजी, बोला आप हाथ खड़ा कर देगा ना, बहुत बढ़िया है स्टोरमैन का भी ड्यूटी भी। आप स्टोरमैन रहेगा तब भी आपको रिलैक्स मिल जाएगा दोस्तों। ट्रेनिंग के दौरान कोई भी आपको पोस्ट मिलेगा, रिलैक्स मिल जाएगा आपको, पूरा फटीक माफ। पीटी में सिर्फ जाना पड़ेगा आपको, बाकी आपको क्लास जो भी होगा उसमें भी आपको माफ हो जाएगा दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आ जाता है आपको क्या है, पंडित का दोस्तों। देखिए ब्राह्मण आदमी है तब आपके लिए बहुत ही मज़ा है दोस्तों। क्यों बोल रहा हूँ मैं ब्राह्मण आदमी के लिए दोस्तों, उसमें आपको पता चलेगा ब्राह्मण आदमी कौन है, पंडित के लिए जो मंदिर में रह सकता है दोस्तों। आप हाथ खड़ा करते हैं ना, जो भी ब्राह्मण आदमी है आप हाथ खड़ा करते हैं ना, और आप लोगों का बीच से वो चुना जाएगा। और मंदिर पुजारी मिल गया तो अब भी आपको मज़ा से निकल जाएगा ट्रेनिंग, आपको पता नहीं चलेगा दोस्तों कैसे क्या हो रहा है, ट्रेनिंग हो रहा है या क्या हो रहा है। बहुत ही अच्छा लगे, मंदिर का भी पूजा कीजिए। उसका बाद आपको मतलब ड्यूटी भी आपको लगेगा नहीं। देखिए सबसे ज़्यादा क्या है, आदमी को ट्रेनिंग के दौरान ना बहुत मतलब क्या है, दिन भर पूरा लगा रहता है। उसके बाद रात को आके ड्यूटी करना पड़ रहा है हम लोगों को, जैसे आप भी ड्यूटी किया था, हमको भी कुछ मिला नहीं है ऐसे। इसलिए दोस्तों क्या है, मेरा तो जैसे गया निकल गया है, किंतु आप लोगों के लिए मैं इसलिए मैं बोलना चाहता हूँ, जो भी आदमी है ग्रेजुएशन नहीं किया वो भी ग्रेजुएशन कर लीजिए। इसको मतलब क्वालिफिकेशन होने से आपको बहुत ही आराम मिलेगा दोस्तों। आपको नाइट ड्यूटी से भी माफ होगा, कभी कभी लगेगा कि आपका हफ्ता में 1 दिन, नहीं तो आपका ऐसा हाल हो जाएगा, सुबह रहेगा पीटी,
दो पीरियड रहेगा पीटीएफ का, ज़बरदस्त होगा। वो डेली रनिंग करेगा 5 किलोमीटर डेली रनिंग हमेशा रहेगा वो ट्रेनिंग के दौरान। 5 किलोमीटर रनिंग, उसके बाद आपका एक्सरसाइज रहेगा, मतलब 2 पीरियड हो जाएगा आपका। उसके बाद दोस्तों आपके लिए नाश्ते के लिए आपको टाइम दिया जाएगा 45 मिनट तक नाश्ते के लिए, मतलब फिर आपको क्लास शुरू हो। इसलिए दोस्तों क्या है, आप ग्रेजुएशन आपका ऊपर डिग्री है तब आपको पूरा फुल आराम मिलेगा। और एक बात दोस्तों बता दो, ट्रेनिंग के दौरान आपको क्या है, जैसे बिहू असम का हूँ मैं, असम का आदमी दोस्तों क्या है, बिहू बा कहीं भी हो, आप हिमाचल का है, जम्मू का है, जो भी आपका बांग्लादेश, पंजाब का है, जो भी आपका जो फेवरेट जो ये होता है ना आपका कल्चर है, वो भी आप जानकारी है तो अब आपको भी और क्या है उसका प्रैक्टिस करते रहेगा और उसका भी ट्रेनिंग ऐसे निकल जाएगा दोस्तों। उसका फटीक माफ, उसका ड्यूटी माफ दोस्तों। आपका कुछ क्वालिटी है तो कल्चर प्रोग्राम में आप भाग ले सकते हैं दोस्तों। किसी का बिहू हो, किसी का मतलब जो भी आपका स्टेट का है प्रोग्राम, वो आप हिस्सा ले सकते हैं दोस्तों। उसमें बहुत ही अच्छा से आपको मतलब बहुत ही आपको अच्छा लगेगा, क्योंकि दोस्तों आपको ड्यूटी भी नहीं लगेगा, फोटिक भी नहीं लगेगा। ड्यूटी फोटिक से परेशान हो रखा है आदमी ट्रेनिंग के दौरान, क्योंकि दिन भर पूरा बाहर रहता है, रात को आके ड्यूटी क्या करेगा दोस्तों। इसलिए दोस्तों आपको मैं बोल रहा हूँ, जो ग्रेजुएशन आदमी है, अब ग्रेजुएशन का कोई डिग्री है तब आपके लिए बहुत ही फायदेफुल है। और आप बिल्कुल मना नहीं करना, आपको जिस पोस्ट में लगाएगा, आपको राइटर हो, स्टोरमैन हो, आपको मंदिर को कहीं भी आपको हाथ खड़ा कर देना है, क्योंकि ट्रेनिंग के दौरान आपको बहुत रिलैक्स मिल जाएगा दोस्तों। उससे देखिए जो टेस्ट होता है वो तो करना ही पड़ेगा, किंतु बाकी जगह के लिए आपको क्या है बहुत बढ़िया रहेगा। आपको तुरंत नहीं बढ़ेगा कहीं भी काम के लिए भी, बोला ये तो मंदिर पुजारी है, वो तो ऑफिस रहता है दोस्तों, इसलिए कि आप बच जाएगा। इसलिए दोस्तों ग्रेजुएशन जो नहीं किया है वो ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लीजिए दोस्तों, बहुत बढ़िया है ये। कोई भी ट्रेनिंग के दौरान एसएससी जीडी का कोई भी दोस्तों हर जगह में वही होता है दोस्तों। इसलिए दोस्तों आप लोगों का भला के लिए मतलब अच्छा होने के लिए मैं बता दिया हूँ दोस्तों। और फिर वो दोस्तों कैसा लगा वीडियो, तो अच्छा लगा तो लाइक शेयर जरूर सब्सक्राइब करना। जय हिंद, धन्यवाद।